एक इंडोर लगाने में मेरे को 1 से 1.5 घंटा लग रहा है, क्योंकि सर का कहना है मेरा एसी यहीं पे ही लगेगा। सर को मैंने पहले ही बोल दिया था यहीं पे तो एसी लगाना नामुमकिन है, क्योंकि बहुत प्रॉब्लम होगा। सुविधा का नाम से कुछ भी नहीं है। ये देखिए जाली का ऊपर बैठ के कैसे इंडोर यूनिट को लगा रहा हूँ। बहुत ही दिक्कत हुआ होल करने में, 1 से 1.5 घंटा लगा। सोचा इतना दूर आया, 60-70 किलोमीटर दूर आया तो लगा के ही जाएंगे, इसलिए लगा रहा हूँ। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कीजिए। देखिए लगा दिया इंडोर यूनिट को एकदम बढ़िया परफेक्ट तरीके